हेलो फ्रेंड्स, नेहा की पाकशाला में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक कफ रेमेडी बताने जा रही हूँ। इसे आप कैसी भी खांसी में ले सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। इसके लिए हमें चाहिए 250 ग्राम अदरक और लगभग 100 ग्राम शहद। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक प्लेट लेंगे और अपने अदरक को छोटा छोटा टुकड़े में काटेंगे, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है। अदरक टाइट होता है, तो ये अगर बड़ा बड़ा काटेंगे तो ये अच्छे से ग्राइंड नहीं होगा और इसके टुकड़े रह जाएंगे, क्योंकि इसको अच्छे से हमें पीसना है। उसके बाद हमें इसका जूस निकालना है, तो इसीलिए इसको टुकड़ों में काटें। अदरक और हनी दोनों ही बहुत अच्छा होता है खांसी के लिए, और इससे बनाई हुई ये कफ रेमेडी जो है, ये आप कैसी भी खांसी में, चाहे सूखी खांसी हो या कफ वाली खांसी हो, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरीके से आप बारीक बारीक काटते जाएं। अदरक छीलने की ज़रूरत नहीं है, बस बारीक बारीक काटते जाएं। इसे हमने पहले अच्छे से धो लिया है, इसका पानी सुखा लिया है, उसके बाद इसको काटा है। आप भी बिल्कुल इसी तरीके से करें। आप अपने छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं, उनकी खांसी में भी ये काफ़ी आराम देगा। ये देखिए, हमने अपना अदरक काफ़ी बारीक काटा है। अब हम इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड करेंगे। अब हम अपना अदरक मिक्सर ग्राइंडर में डालेंगे और इसको ऐसे ही पीसना है, बिना पानी के। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। ये देखिए, अभी हमारा अदरक थोड़ा पिसा है और थोड़े टुकड़े हैं, तो अभी हमें इसको बिना पानी के और पीसना है। इसे हमें तब तक पीसना है जब तक कि ये बिल्कुल फाइन पेस्ट ना हो जाए। ये देखिए, अभी हमारा अदरक बिल्कुल अच्छे से पिस गया है और एकदम पेस्ट हो गया है। तो अभी हमें इसका जूस निकालना है। अगर एक आध टुकड़ा पिसने से रह भी जाता है तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसके लिए हम एक पैन लेंगे और ये छन्नी लेंगे, और इसके बाद जो हमने ये अदरक पीसा है, इसको इस छन्नी में पूरा डालेंगे। अब हम इस अदरक को ऐसे दबा दबा के इससे जूस निकालेंगे। देखिए, अब हमारा अदरक का जूस अच्छे से निकल के तैयार है। और ये जो अदरक के जूस निकालने के बाद जो उसका वेस्ट बचा है, इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे भी आप किसी भी चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। चाय बनाने के लिए भी आप इसको अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अदरक का ये जो वेस्ट बचा हुआ है, इसको दूध में बॉईल करके भी उससे पी सकते हैं। अब हमें इस जूस को मीडियम फ्लेम पे पकाना है, तो उसके लिए हम अपनी गैस को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे, और थोड़ी ही देर में ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। बस आप इसे लगातार चलाते रहें, वरना ये जल जाएगा। अभी गाढ़ा होना शुरू हो गया है, और अब इसे 2 से 3 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे और पकाना है, जिससे कि ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए, अब हमारा अदरक अच्छे से पक चुका है और अच्छे से गाढ़ा भी हो गया है। अब हम अपनी गैस को
ऑफ करेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब हमारा ये अदरक ठंडा हो गया है। अब हम इसमें शहद मिलाएंगे। 250 ग्राम अदरक में लगभग 100 ग्राम अदरक का जूस निकला था, तो हम उतना ही इसमें शहद मिला रहे हैं, जिससे कि ये ज़्यादा कड़वा न रहे, क्योंकि अदरक तीखा होता है तो फिर ये गले में जलेगा। और आप इसमें शहद अच्छे से डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि शहद खुद भी बहुत अच्छा होता है कफ के लिए। और आप अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे। ये लीजिए, अब आपका अदरक का खटका बिल्कुल तैयार है और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो आप इसे एक बॉटल में या किसी एयरटाइट कंटेनर में रूम टेम्परेचर पे 1 हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं। इसे जब भी आपको खांसी हो तो सुबह, दोपहर, शाम 1-1 चम्मच लें। आपकी 3 दिन में खांसी गायब हो जाएगी। अगर आपको मेरी ये कफ रेमेडी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।